हेलो। हेलो, गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून। मनीषा बात कर रही हूँ एचडीएफसी बैंक के बिहाफ से। हाँ जी, बोलिए। फंड्स के रिगार्डिंग कॉल किया था। कोई रिक्वायरमेंट होगी बिजनेस लोन, होम लोन, कार लोन में? हाँ जी मैम, चाहिए, लोन चाहिए। हाँ जी, कौन से लोन में रिक्वायरमेंट है आपकी? मैम ट्रेन खरीदनी थी। हाँ जी, ट्रेन खरीदनी थी मैम। ट्रेन खरीदनी थी। हाँ जी। कितना अमाउंट देख रहे हैं आप? 300 करोड़ रुपए। 300 करोड़। हाँ जी।